आरके आदिल जो कि इतना वर्सेटाइल यूट्यूबर है, जिसके वीडियो में ज्यादा लाइक और व्यूज देख लेता है, उसके तरह ही वीडियो बनाना निकल जाता है। अब हम भी बनाएंगे पतली कमरिया। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं? एक छपरी के वीडियो और एक आरके आदिल के वीडियो में उतना ही फर्क है जितना समुद्र और पानी। आरके आदिल एक छपरी है और वो खुद बोलता है, छपरी छपरी ना बोलिया कर छोरी रे, इस छपरी की फैन ये दुनिया हो रही रे।